तुम लोगों ने काफी सारे वीडियोस देख रखे होंगे जिसमें लोग अपने डॉग को वफादार दिखाते हैं, तो चलो हम भी अपने डॉग को ट्राई करते हैं वो कितना वफादार है। तो ये रहा हमारा कुत्ता। कुत्ता जी बोल। हाँ, कुत्ते जी। तो मेरा ऐसा प्लान है कि मैं अपने छत पे जाऊंगा और वहां से जंप करूंगा और फिर देखते हैं अपने कुत्ते जी का क्या रिएक्शन होता है। मैं ऊपर आ चुका हूँ, अब यहाँ से जंप करते हैं। अरे चोट लग गई यार कुत्ते के चक्कर में। और कुत्ता कहाँ गया? अच्छा ये है। नेक्स्ट मैं गाड़ी को स्पीड में लेके जाऊंगा और देखते हैं डॉग हमारे पीछे पीछे आता है कि नहीं। ओ आ रहा है पीछे पीछे। भाई जो भी बोलो यार, डॉग अच्छे होते हैं। तुम लोग के